أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين یہ جو آیات شروع ہو رہی ہیں سورہ مریم کی اس کا شان نزول آیا ہے قرآن کریم میں اس کا شان نزول جو بخاری شریف میں آیا ہے وہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ آرزو ظاہر فرمائی کہ زیادہ آیا کریں آپ ہمارے پاس، یعنی جبریل امین علیہ السلام سے فرمایا کہ ہمارے پاس آپ زیادہ آیا کریں، اس پر اللہ رب العزت نے یہ آیت نازل فرمائی، فرمایا کہ وما نتنزل الا بامر ربک، اور ہم نے اور ہم نہیں اترتے مگر اللہ کے حکم سے ہی اترتے، یعنی جب بھی ہمیں آنا ہوتا ہے اترنا ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہی، جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ہم آپ کے پاس آتے ہیں، لہو ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذالک وما کان ربک نسیا۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام نے فرمایا کہ جو کچھ بھی ہے سامنے وہ اللہ کا ہے، وما خلفنا اور ہم سے جو کچھ پیچھے ہے وہ بھی اللہ کا ہے، وما بین ذالک اور جو درمیان میں ہے وہ بھی سب کچھ اللہ کا ہے، وما کان ربک نسیا اور اللہ رب العزت بھولنے والے نہیں ہیں۔ وما کان ربک نسیا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھول گئے، تو ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کا کہ جو کچھ بھی چیزیں ہیں، زمین ہو، آسمان ہو، مکان ہو، وقت ہو، جو چیز بھی ہو، وہ ساری کی ساری چیزیں وہ در حقیقت اللہ رب العزت کے لیے ہیں، اللہ رب العزت کسی چیز کو بھولنے والے نہیں ہیں۔ تو آپ سے جو شکایت کر رہے ہیں کہ آپ درخواست کر رہے ہیں کہ آپ ہم زیادہ آیا کریں، تو ہم تو اللہ کے حکموں کے تابع ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ملائکہ جو حکم لے کر اترتے ہیں دنیا پر وہ سب طے شدہ ہوتا ہے، ہم لوگ اس کو کہتے ہیں، ہمارے شیخ حضرت ڈاکٹر عبداللہ صاحب عارفی رحمۃ اللہ علیہ کی بات یاد آئی، وہ فرمایا کرتے تھے کہ ہم یوں کہتے ہیں کہ اتفاق سے ایسا ہو گیا، اتفاق سے ایسا ہو گیا، اتفاق سے وہ آ گیا، اتفاق سے یہ ہو گیا، فرماتے کرتے تھے کہ ہر چیز ہمارے اور آپ کے لیے تو اتفاقی ہے، اللہ رب العزت کے لیے کوئی چیز اتفاقی نہیں ہے، اس کے لیے تو ہر چیز جو ہے ایک طے شدہ نظام کے تحت چل رہی ہے، ہر چیز اپنے وقت کے اوپر ہو رہی ہے۔ تو ملائکہ جبریل امین علیہ السلام آ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حکم سے آ رہے ہیں، اللہ کی اجازت سے آ رہے ہیں۔ اب کوئی درخواست کرے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ آؤ، فرمایا کہ میں تو اللہ کے حکم کے تابع ہوں، میں تو اپنی مرضی سے آ ہی نہیں سکتا۔ چنانچہ جتنے انبیاء، جتنے بھی پیغمبر ہیں، اللہ کے یہ فرشتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے مختلف ڈیوٹیوں پر مامور فرما دیا، کسی کو روح قبض کرنے پر مامور فرما دیا، کسی کو رزق دینے پر مامور فرما دیا، کس کو آندھیاں چلانے پر مامور فرما دیا،
ये सारे के सारे निजाम अल्लाह रब्बुल इज्जत के बनाए हुए हैं। चुनाचे अब हम कहते हैं कि साहब देखो फलाना इंसान इतनी जल्दी मर गया, जल्दी तो मेरे और आपके लिए है कि हम लोग समझते हैं कि साहब वो जल्दी मर गया, लेकिन अल्लाह ताला ने तो उसके लिए इतना ही वक्त रखा था। जो रात अल्लाह ताला ने इंसान की कब्र में लिखी है वो रात तो इंसान की कब्र में आकर रहेगी, उससे बाहर नहीं आती। चुनाचे हदीस शरीफ में आता है कि जिस वक्त बच्चा अपने माँ के पेट में होता है और चौथा महीना जिसमें को रूह पड़ती है बच्चे में, उस चौथे महीने में जब रूह अल्लाह ताला उस बच्चे में डालते हैं, अभी बच्चा पैदा भी नहीं हुआ, अभी सिर्फ बच्चे के ऊपर रूह पड़ी है, तो अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाते हैं कि इसके बारे में कुछ चीजों को लिख लो बच्चे के बारे में। चुनाचे फरिश्ते उस बच्चे के बारे में वो चीजें लिख लेते हैं। पहली चीज फरमाया अल्लाह ताला ये लिखवाते हैं कि ये बच्चा जो कि अभी पैदा होगा, जिसमें अब रूह डाली जा रही है, ये कितने दिन जिंदा रहेगा, कितने सांसें जिंदा रहेगा, वो सारी सांसें उसकी लिख ली जाती हैं। अब जब सांसें लिख दी गई तो अब कोई सांस इंसान का उस तयशुदा वक्त से ऊपर नहीं आने वाला। दूसरी बात अल्लाह रब्बुल इज्जत ये फरमाते हैं कि लिख लो कि इसको कितना रिज़्क दिया जाएगा। रिज़्क हर इंसान का तयशुदा है, अल्लाह ताला ने हर एक का रिज़्क लिख दिया है। चुनाचे जितना रिज़्क उसने इस्तेमाल करना है उतना रिज़्क वो इस्तेमाल करेगा। और ये फरमाया कि ये भी लिख दो कि इसको किस जमीन में जाकर दफन होना है, मिट्टी कौन सी लिखी है इसके नसीब में। चुनाचे कोई बात हो जाए इंसान मरने से पहले पहले अपनी उस जगह के ऊपर पहुंच जाता है। बाज़ औकात ऐसे तरीकों से इंसान पहुंचता है कि आदमी तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि इतना बीमार आदमी इतना लंबा सफर करके भी कहीं जा सकता, ये होता है। लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी के बारे में ये लिख देते हैं कि इस इंसान का फलाना वक्त इतनी जगह के ऊपर लिखा हुआ है तो वो होता है। चुनाचे एक अभी हमारे जानने वालों में एक वाकया पेश आया कि एक उनका तबीयत बड़ी खराब थी, कैंसर था और बहुत ज्यादा फैल गया, तो डॉक्टरों ने उनको कहा कि बिल्कुल लाइलाज, वजन भी बिल्कुल घटकर रह गया। जब कीमोथेरेपी होती है तो आपको मालूम है कि इंसान के तो जिस्म की वैसे ही आधा रह जाता है आदमी, तो जान भी बिल्कुल हल्की और इलाज मुआलजे कर करके तबीयत भी खराब। उसके बाद जब यानी ऐसा था कि उठकर बैठना उनके लिए मुमकिन नहीं, उनके बेटे अमेरिका में थे, उन्होंने कहा कि मैं अपनी उनका इलाज मैं वहां करवाऊंगा अमेरिका में। सबने कहा कि ये उठ बेचारी उठकर बैठकर नमाज नहीं पढ़ सकती, तुम करा लो, यहां से लेकर उनको जाओगे अमेरिका, अमेरिका का भी कोई बड़ा कोना था, वहां ले जाकर इलाज करवाओगे, सारे डॉक्टर इनको जवाब दे चुके। उसने कहा नहीं मैंने तो इलाज करवाना है। अब उस बेटे को, जवान बेटे को चढ़ गई, वो लेकर चले गए। उस हालत में अमेरिका का सफर करना जो वैसे 18 20 22 घंटे पर मुश्तमिल सफर, वहां लेकर गए, डॉक्टरों ने कहा ये तो नाकाबिल इलाज है, वहां जाके मौत आ गई। अब आप इसकी क्या तावील करेंगे सिवाय इसके कि उसको मिट्टी खींच कर ले गई, और कोई तावील नहीं की जा सकती इसकी कि मिट्टी अल्लाह ने वहां लिख दी है। चुनाचे ये बात भी लिखी है किताबों में कि अल्लाह ताला जब किसी इंसान की पैदाइश होती है, पैदाइश में जो मिट्टी जिस जगह की मिट्टी का खमीर शामिल होता है, इंसान दफन भी वहीं होता है। अब क्या निजाम है अल्लाह का, किस तरह खमीर शामिल होता है, क्या होता है, लेकिन बहरहाल किताबों में ये बात लिखी है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में एक मर्तबा एक साहब आए और आकर बैठ गए और एक आदमी को घूर घूर के देखने लगे, और देखने के बाद फिर दोबारा उठ के चले गए। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मालूम है ये कौन थे? लोगों ने कहा कि नहीं। फरमाया कि मलकुल मौत थे, रूहें कब्ज करने आते थे, वो इंसानी शक्ल में आए थे। तो जिनको वो मलकुल मौत घूर घूर के देख रहे थे वो परेशान हो गया, उसने कहा लगता है मेरा वक्त करीब आ गया, मुझे तो बहुत घूर के देख रहे थे ये। तो उन्होंने सुलेमान अलैहि सलाम से कहा कि अल्लाह ने हवाओं को आपके हुक्म के मातहत कर रखा है, आप हवाओं को हुक्म दें कि मुझको उड़ाकर हिंदुस्तान के साहिलों पर डाल दे, सहरा में ले जाकर डाल दे। चुनाचे हजरत सुलेमान अलैहि सलाम ने कहा भाई जब तेरी अगर मौत आ गई तो हवाओं के ले जाने से कुछ नहीं होगा। उन्होंने कहा नहीं आप हवाओं को हुक्म दे दें। इन्होंने हवाओं को हुक्म दिया
उन्होंने ले जाकर, हवाओं ने ले जाकर इनको हिंदुस्तान के साहिलों पर ले जाकर फेंक दिया सहराओं में। थोड़ी देर बाद वो मलकुल मौत दोबारा आए, और आने के बाद उन्होंने आकर कहा कि फिर आकर बैठ गए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भाई तुम हमारे एक आदमी को बड़े घूर घूर के देख रहे थे, क्या बात थी? तो वो फरमाने लगे कि असल में जिस आदमी को मैं घूर के देख रहा था, मुझे उसके बारे में हुक्म यह था कि हिंदुस्तान की फलानी सरजमीन पर इसकी रूह कब्ज करनी है। मैं ये बैठा हुआ यहां ये देख रहा था कि ये तो अभी आपके दरबार में बैठा है, और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जगह जो है ये शाम और फलस्तीन का इलाका था, ये यहां बैठा है, ये इतनी थोड़े से वक्त में हिंदुस्तान कैसे पहुंचेगा? तो मगर मैं तो अल्लाह के हुक्म का ताबे हूं, मैं तो अल्लाह के हुक्म से अपने मुकर्रर जगह पर पहुंच गया, देखा तो वहां बैठा हुआ था ये, मैं इसके भी रूह कब्ज करके आ रहा हूं। तो अल्लाह ताला के ये जो फरिश्ते होते हैं, ये तो अल्लाह के हुक्मों के ताबे हैं। मलकुल मौत से किसी ने पूछा कि आप इतने इंसानों की रूहें कब्ज करते हैं, कभी आप किसी को अल्टीमेटम नहीं देते कि आप उसकी रूह कब्ज करने आ रहे हो? उन्होंने लोगों ने कहा, हजरत मलकुल मौत से किसी ने कहा कि देखो, दुनिया में कोई इंसान अगर किसी को कोई मुलाजमत से निकालता है तो एक अल्टीमेटम देता है। मालिक मकान किसी किराएदार को हटाता है, अल्टीमेटम देता है। आप हो के रूह कब्ज करने आ जाते हो, अल्टीमेटम कोई देते नहीं। मलकुल मौत ने फरमाया कि नहीं, बात यह नहीं है, बात यह है कि मैं तो इतने अल्टीमेटम देता हूं कि इतने अल्टीमेटम कोई भी नहीं देता, लेकिन मेरे अल्टीमेटम को कोई सुनता नहीं है, कोई तवज्जो नहीं करता मेरे अल्टीमेटम की तरफ। तो मलकुल मौत ने कहा कि जब किसी इंसान को बुखार आता है, ये मेरा अल्टीमेटम होता है कि देखो, ये बीमारी छोटी है, ये बिगड़ भी सकती है, ये खतरनाक भी हो सकती है, लेकिन इंसान उस बुखार को मामूली बुखार समझता है। फरमाने लगे कि जब इंसान की दाढ़ी में सफेद बाल आता है, ये मेरा अल्टीमेटम होता है कि देखो, तुम्हारी दाढ़ियों में अब तुम्हारे बालों में अब सफेद रंग आना शुरू हो गया, अब तुम बुढ़ापे की हुदूद में कदम रख रहे हो, लिहाजा मौत की तैयारी करो। फरमाया कि जब किसी के यहां पोता पैदा होता है, ये मेरा अल्टीमेटम होता है कि देखो, अब तुम्हारी दूसरी जनरेशन शुरू हो रही है, अब जरा कुछ फिक्र करो इसकी। लेकिन फरमाने लगे कि मेरे अल्टीमेटम को तो कोई लेता ही नहीं है। तो इन्होंने भी ये फरमाया हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने कि हम तो अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं, हम तो अल्लाह के हुक्म से कोई चीज आगे पीछे करने वाले नहीं। तो हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह भी फरमाते थे कि जितने दुनिया में इत्तफाकात हैं वो हमारे और आपके लिए इत्तफाकात है, इसलिए कि हमें और चीजों का इल्म नहीं। अल्लाह के यहां कोई चीज इत्तफाकी नहीं होती, अल्लाह के यहां कोई चीज इत्तफाकी नहीं, हर चीज अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां वो एक तयशुदा निजाम के तहत चल रही है। वह फरमाया के वरब्बुस समावाती वल अर्स, वो अल्लाह ताला आसमान और जमीन का रब है। इसीलिए फरमाया कि अल्लाह को राजी कर लो, अल्लाह को अपने से खुश कर लो, अल्लाह के हुक्मों को बड़ा कर लो, अल्लाह ताला तुमको बड़ा कर देंगे। हम अल्लाह के हुक्मों को तो बड़ा करते नहीं, अल्लाह के हुक्मों को तो हम लोगों ने बिल्कुल पसे पुश डाल दिया अपनी आम जिंदगी के मामूलात में, तो कैसे अल्लाह ताला हमें बड़ा करेंगे जब हम किसी अल्लाह के हुक्मों को पूरा करने वाले नहीं। रब्बुस समावाति वल अर्स, अल्लाह रब है आसमान का भी और जमीन का भी, वमा बैनहुमा और उनके दरमियान का भी, फअबुदहु वस्तबिर लिइबादती, तुम इसी की इबादत करो, वस्तबिर लिइबादती और उसकी इबादत को मजबूती से उसके ऊपर कायम रहो। मतलब यह है कि अल्लाह जो है वो आसमान और जमीन के रब है, और जो आसमान और जमीन के दरमियान है उसके रब हैं, लिहाजा इबादत के लायक अल्लाह की जात है, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। मतलब यह है कि अपने आम जिंदगी में हमें इतनी कुव्वत अल्लाह ताला हमारे दिल में पैदा कर दे कि हम ये तहिया कर लें कि अपने आम जिंदगी के हर मरहले पर हमने शरीयत की इत्तबा करनी है। जब ये दिल में ख्याल पैदा हो, ये उसी के दिल में ख्याल पैदा होगा, जिस इंसान के दिल के अंदर यह ख्याल पैदा होगा कि मेरा पालने वाला अल्लाह है, मुझको देने वाला अल्लाह है, मेरा रब अल्लाह है, उसके हुक्मों को मुझको पूरा करना है। आज जबकि हमारा हाल यह है कि हम ये तो कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, लेकिन जब कोई खुशी का मौका आएगा सबसे पहले अल्लाह के हुक्मों को तोड़ा जाएगा। हमारे यहां खुशी के मौके कौन से आते हैं?
शादियों के मौके आते हैं, आप देखें जब शादियों के मौके हमारे यहां आते हैं, शादी अल्लाह रब्बुल इज्जत का एहसान है कि अल्लाह ताला शादी करवा देते हैं, रिश्ते भेज देते हैं, शादियां हो जाती हैं अच्छी जगहों पर। लेकिन हम अपनी शादियों के मौके पर कितनी अल्लाह ताला की हुक्मों की नाफरमानी कर रहे हैं। आज तो वो इंसान बड़ा दकियानूस समझा जाने लगा जो अपने घर में सेपरेट इंतजाम करता हो शादी ब्याह का, मर्दों का अलग करे औरतों का अलग करे, उसको तो लोग कहते हैं कि बहुत जनाब दकियानूस किस्म का आदमी है। औरत और मर्द मुख्तलित हैं, आपस में उनका मखलूत इज्तिमात हैं, नामहरम मर्दों के सामने अपनी औरतों को लेकर जाना और उनकी औरतों के सामने खुद आना, ये हमारे यहाँ का एक कल्चर बनता चला जा रहा है। और एक तकरीब नहीं, इसराफ का एक ऐसा दरवाजा हमारे यहाँ खुल जाता है शादी ब्याह के मौके पर जो अल्लाह रब्बुल इज्जत को सख्त नापसंद है। तो जब हम खुशी के मौके पर अल्लाह के हुक्मों को नहीं पूछते तो फिर आप देखिए तरह तरह की बेबरकतियां फिर हमारी जिंदगियों में आती हैं। जब हम अल्लाह के हुक्मों को बड़ा नहीं करते, अल्लाह के हुक्मों को हम पूरा नहीं करते, अल्लाह के हुक्मों का हम ख्याल नहीं करते, तो फिर हम कैसे इस बात की उम्मीद लगाएं कि अल्लाह ताला फिर हमको बड़ा करके दिखलाएंगे। और इंसान की सबसे बड़ी कसौटी वो होती है जब इंसान के पास खुशहाली हो, इंसान के पास दुनिया का हर साजो सामान हो और फिर वो इंसान नाजायज और नाजायज की पैरवी कर रहा हो, ये सबसे बड़ी कसौटी होती है। अमूमन वो लोग या तो तकब्बुर का शिकार हो जाते हैं या वो लोग सरकशी का शिकार हो जाते हैं। जिनके पास अल्लाह ताला ने दौलत भेज दी तो वो लोग सरकशी का शिकार हो गए या तकब्बुर का शिकार हो गए, अल्लाह की नाफरमानियों पे कमर बांध ली। पहले फिर भी कुछ नमाजें पढ़ लिया करते थे, अल्लाह के हुक्मों को पूछ लिया करते थे, जब से अल्लाह ने जो सब कुछ दे दिया तो उन्होंने पलटकर अल्लाह ताला के हुक्मों को देखना भी छोड़ दिया, वो चीज दकियानूसियत में शुमार हो गई। ये इंसान की आजमाइश होती है। आजमाइश का मतलब ये कि अल्लाह ताला कभी इंसान से किसी चीज को कम करके उसकी आजमाइश करते हैं, कभी किसी चीज को देकर उसकी आजमाइश कर रहे होते हैं कि मैं नेमत दूं और फिर देखूं कि ये बंदा कितना मेरा शुक्र करता है, कितने मेरे हुक्मों को पूरा करता है। तो इसी को फरमाया कि वो रब है आसमान का और जमीन का और जो आसमान और जमीन के दरमियान में उनका, लिहाजा तुम अल्लाह की हुक्म अल्लाह की इबादत करो। अल्लाह की इबादत का मतलब ये है कि अल्लाह ने जो फराइज वाजिबात तुम्हारे ऊपर लाजिम किए उनको पूरा करो, जिन चीजों को तुमको मना किया है जिन चीजों से उनसे तुम क्या हो जाओ, रुक जाओ। बासन मारी है, ये नाम है, ये मतलब है इस बात का कि तुमने अल्लाह की इबादत की। लेकिन इंसान अल्लाह के हुक्मों को तो कोई अहमियत ही ना दे, अल्लाह के हुक्मों को तो पलट कर ना पूछे, ये तवज्जो ही ना करे कि अल्लाह का कोई हुक्म भी है कि नहीं है, तो ऐसा इंसान हमेशा खसारे में रहता है। आप देखो हमारे यहां माहौल जो है हमारे पाकिस्तान का और आज पूरी दुनिया के मुसलमानों का माहौल कमोबेश मिलता जुलता ऐसे ही नजर आ रहा है कि इबादात में तो फिर भी हमारे यहां लोगों का रुझान अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ा है कि हम लोग नमाजों की तरफ, मस्जिद अल्हम्दुलिल्लाह भरी हुई नजर आती हैं। अगरचे एक बहुत बड़ा तबका हुआ जो नमाजें नहीं पढ़ता या पढ़ता होगा अलहदा पढ़ता होगा, लेकिन बहरहाल नमाजों की तरफ लोगों का रुझान अल्हम्दुलिल्लाह पहले से बढ़ रहा है। रोजे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क की एक बड़ी अक्सरियत लोगों की रोजे रखती है अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी खुशी की बात। हज पे भी लोग अल्हम्दुलिल्लाह जाते हैं। इबादात में तो फिर भी हमारे यहाँ लोगों का एहतमाम है, लेकिन जो इस्लाम के बकिया शोबे हैं जैसे मुआमलात हैं, मुआशरत है, ये चीजें तो हम लोगों ने अपनी जिंदगी की लुगत से खारिज कर दी। मुआमलात का मतलब क्या होता है कि आपस का एक दूसरे से लेन देन, मुआशरत का मतलब है कि एक दूसरे के साथ रहन सहन। आप देखिए हम इबादतें पूरे दिन में कितने घंटे करते हैं, आप जरा हिसाब तो जोड़ें। पांचों नमाजें लगा लीजिए, उनके साथ सुनन और नवाफिल लगा लीजिए, तिलावत कलाम पाक और जिक्र अस्कार को आप लगा लीजिए, जो अगरचे फर्ज नहीं है लेकिन इसको लोग करते हैं, सारी मिल मिलाकर एक घंटा भी नहीं बनता। 24 घंटों में से कितना घंटा बनेगा, पांचों नमाजें सुन्नतें नवाफिल मिलकर एक घंटा, एक घंटा तो हमारी इबादत है। बाकी 23 घंटे हमने कहां गुजारने, 23 घंटे हमने कहां गुजारने, या तो हमने घर पर गुजारने या हमने दुकानों पर बाजारों में और दफातर में गुजारने। यही है, इंसान आधा दिन घरों के साथ घर वालों के साथ गुजारता है, आधा दिन बाहर गुजारता है, उनमें शरीयत के क्या अहकामात हैं? जो वक्त हम घर वालों के साथ गुजार रहे हैं, खानदान वालों के साथ गुजार रहे हैं, वो मुआशरत है, और जो मामलात हम बाहर बाजारों में कर रहे हैं वो हमारे मामलात हैं।
इन मामलात की तरफ आज हम लोगों को ये फिक्र तो क्या, हम लोग समझते हैं कि दीन का कोई हिस्सा ही नहीं है। जिस तरह दिल चाहे झूठ बोल दो, जिस तरह दिल चाहे वादा खिलाफी कर दो, जिस तरह दिल चाहे झूठ बोलकर पैसा कमा लो, जिस तरह दिल चाहे दूसरे को धोखा दे दो, वो सब इंसान की जिहानत का एक हिस्सा समझा जाता। यही हमारे यहां का सबसे बड़ा अलमिया आज बना हुआ है कि हम लोगों को अपनी रोटी, हम लोगों को अपना पैसा हलाल करने की फिक्र नहीं है। नमाजें तो पढ़ लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन रुपया हमारा हलाल हो, पैसा हमारा हलाल हो, किसी का हक तलफ ना हो, कोई झूठ दगाबाजी धोखेबाजी ना हो, आज इसकी फिक्र मुआशरे से बिल्कुल लिया खत्म होती जा रही है। इसको दीन का हिस्सा नहीं समझा जाता, हालांकि ये दीन का इतना अहम शोबा है, मुआमलात, मुआमलात की सफाई, जिसको कहा जाए कि इसको रुबे दीन फरमाया, मामलात की सफाई। दीन का एक चौथाई हिस्सा मामलात के ऊपर है। आप ये देखिए, ये रुबे दीन है इंसान का, सिर्फ मामलात, आपस का लेन देन, बकिया मुआशरत है, कुछ अखलाक हैं, कुछ इंसान की इबादत हैं, कुछ इंसान के अकायद हैं, उनमें हिस्से चले जाते हैं, लेकिन मामलात ये बिल्कुल जीरो है। एक दूसरे के साथ मामलात में झूठ बोलना, धोखा देना, दगाबाजी करना, किसी को माली नुकसान पहुंचा देना, किसी के साथ वादा करके वादा खिलाफी कर लेना, ये हमारे मुआशरे का इतना बड़ा नासूर है कि हम ये समझते हैं कि आज जिस तरह मुआशरे के अंदर आज सूद नजर आ रहा है, रिश्वतखोरी नजर आ रही है, धोखेबाजी, चोरी, डकैतियां नजर आ रही है, ये सब इन्हीं चीजों का शाखसाना है कि कोई इंसान किसी दूसरे इंसान के पैसे को ये नहीं समझता कि ये पैसा भी हलाल कमाने का कोई हलाल जरिया भी हो सकता। पैसे को तो ये समझ रखा है कि बस ये तो कमा लो जिस तरीके से कमाना है, इसके बारे में शरीयत का कोई हुक्म नाजिल नहीं हुआ। ये हमारे मुआशरे का सबसे बड़ा कसूर है। दूसरा लफ्ज कुरान पाक में इरशाद फरमाया, वस्तबिर लिइबादती। इस तबरा के लफ्जी माने आते हैं किसी काम को जबरदस्ती करना, मुशक्कत बर्दाश्त करके करना। चुनाचे फरमाया कि तुम अल्लाह की इबादत करो और वस्तबिर लिइबादती। इसका तर्जुमा मुफस्सिरीन ने लिखा है कि उसकी इबादतों पर जम जाओ। जम जाने का मतलब यह है कि जो इबादत शुरू करने की अल्लाह ताला ने तौफीक अता फरमा दी, उस इबादत को पाबंदी से शुरू कर लो, यानी उसके ऊपर इस्तकामत इख्तियार कर लो। चुनाचे एक तो होते हैं फराइज, लेकिन जो नफली इबादत हैं, नफली इबादत में अफजल तरीन वो इबादत होती हैं जिन पर इंसान पाबंदी और मुदावमत इख्तियार करता है, वो अल्लाह ताला को बड़ी पसंद है। इसीलिए जुमला है कि अल इस्तकामत फौक अल्फी करामा, कि इस्तकामत जो है किसी चीज के ऊपर साबित कदम रहना, बाकायदगी के साथ उस काम को करना, ये 1000 करामतों से बढ़कर है। अल इस्तकामत फौक अल्फी करामा, इस्तकामत जो है वो 1000 करामतों से बढ़कर है। तो कोई नफली इबादत है, तिलावत कलाम पाक है जैसे, लेकिन इसके ऊपर पाबंदी इख्तियार करें। हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह का मलफूज मैंने अपने बुजुर्गों से सुना, वो फरमाया करते थे कि रोजाना कम से कम 1 से 12 फरमाते थे कलाम पाक पढ़ लिया करो। 1 से 12 नहीं हो सकता, आधा पढ़ लो। आधा नहीं हो सकता, फरमाया करते रुबो पढ़ लो। फरमाते किसी दिन ज्यादा जल्दी है तो 2 रुकू पढ़ लो। फरमाते बहुत ही ज्यादा काम है तो 1 रुकू पढ़ लो। फरमाते और ज्यादा काम है तो 3 आयतें कर पढ़ लो, लेकिन नागा मत करो, लेकिन नागा मत करो। क्यों? इसलिए कि जो अमल पाबंदी से किया जाता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उस इस्तकामत की अलग बरकत अता फरमाते हैं, उसका एक अलग नूर होता है। जैसे हमारे यहां बुजुर्गों का मामूल है ही तस्बीहात पढ़ने का, इस्तिग़फार की तस्बीह, दुरूद शरीफ की तस्बीह, तीसरे कलमे सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम, ये जो है सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, इसकी तस्बीह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की तस्बीह, और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये 6 तस्बीहात हमारे बुजुर्गान दीन हर एक को बताते थे। फरमाते इसके ऊपर मुदावमत इख्तियार करो, नागा मत करो। हमारे शेख रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि जब भी ये तस्बीहात पढ़ो, नागा ना करो, बेशक आधी मकदार कर दो। फरमाते उस आधी की भी आधी कर दो, लेकिन नागा मत करो। तो ये मतलब है वस्तबिर लिइबादती का, कि तुम इबादतों पर साबित कदम रहो। मतलब यह है कि एक तो फराइज है, वो तो नागा करने का सवाल ही नहीं होता, वो तो गुनाह है सख्त, अगर किसी ने फर्ज नमाजों को या फराइज को छोड़ दिया। लेकिन जो नफली इबादतें हैं, वो नफली इबादतों में एहतमाम उन चीजों का करो जो चीजें नफली तौर पर आप पाबंदी से कर सकते हो। मकदार कम कर लो, लेकिन नागा ना करो। हल तालमु लहू सबीया,
ويقول الانسان اذا ما مت لسوف اخرج حيا, فرماتے ہیں کہ انسان کہتا ہے, اللہ رب العزت نے انسانوں کے اسی باطل عقیدے کی یہاں پر دوبارہ تردید فرما رہے ہیں, اور میں نے جیسا پہلے بھی عرض کیا تھا کہ کلام پاک میں یہ عقیدہ اللہ رب العزت نے بار بار مختلف جہتوں سے بیان فرمایا, اور وہ ہے بعض بعد الموت کا, کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ہم انسانوں کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کریں گے, انسان دوبارہ زندہ کیے جائیں گے. تو کافر یہ کہتے تھے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم مر جائیں گے, ہڈیاں ہماری ریزہ ریزہ ہو جائیں گی, ہم مٹی میں رل مل جائیں گے, پھر دوبارہ کیسے زندہ ہو سکتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ انسان کہتا ہے اِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا, کیا جب میں مر جاؤں گا تو کیا پھر دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ یہ کام ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں. اولا یذکر الانسان, کیا انسان یہ بات یاد نہیں رکھتا کہ انا خلقناہ من قبل, کہ ہم نے تو اس سے پہلے بھی انسان کو پیدا کیا, ولم یک شیئا, اس وقت تو انسان کا وجود بھی نہیں تھا. انسان کا جب کوئی وجود ہی نہیں تھا, ہم نے انسان کو اس وقت پیدا کر دیا, تو ایک مرتبہ پیدا ہونے کے بعد اگر ہم نے دوبارہ انسان کو پیدا کریں گے تو ہمارے لیے کون سا مشکل کام ہے, یہ تو کوئی ناممکن بات نہیں. اولا یذکر الانسان انا خلقناہ من قبل ولم یک شیئا فوربک لنحشرنہم والشیاطین ثم لنحضرنہم حول جہنم جسیا, قسم ہے تمہارے رب کی, لنحشرنہم, کہ ہم ان انسانوں کو گھیر لائیں گے شیاطین کے ساتھ, ثم لنحضرنہم حول جہنم, پھر ہم ان کو سامنے لے کر آئیں گے دوزخ کے ارگرد, جسی یا اس حال میں کہ وہ انسان اپنے گھٹنوں کے بل پڑا ہوا ہوگا, گرا ہوا ہوگا. واقعہ یہاں پر مطلب جس کے دو ہیں اس آیت کے, ایک مطلب تو یہ ہے کہ یہاں پر لنحشرنہم میں جو ہم ضمیر ہے اس سے مراد کفار ہیں, مطلب یہ ہے اس کا, اگر یہ اس سے مراد کفار کو لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ رب العزت روز آخرت میں تمام کفار کو ان کے شیاطین کے ساتھ, جن شیاطین کی وہ پیروی کیا کرتے تھے, ان کو گھیر کر لے کر آئیں گے, اور وہ کفار اپنے شیاطین کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں اندھے منہ پڑے ہوئے ہوں گے. اور دوسرا مطلب اس کا یہ ہے, اس سے مراد تمام انسان ہیں بشمول مسلمان کافر, کہ پہلی مرتبہ اللہ رب العزت سب کو جمع کریں گے, اور جہنم میں لے کر جائیں گے. سب انسان جہنم کو دیکھیں گے, مسلمان بھی دیکھے گا, کافر بھی دیکھے گا, شیاطین بھی دیکھیں گے, بس فرق اتنا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس مسلمان کے لیے اس دوزخ کی آگ کو برد و سلام بنا دیں گے, ٹھنڈک بنا دیں گے. جیسے ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو ابراہیم علیہ السلام کے لیے وہ آگ جو ہے وہ کیا بن گئی, ایک گل گلزار بن گئی. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے لیے بھی جہنم کو ٹھنڈا کر دیں گے, لیکن جائیں گے مسلمان جہنم کے دہانے تک, اس کو دیکھیں گے, لیکن مسلمانوں کو نہ اس سے تکلیف ہوگی نہ نقصان ہوگا. تیسرا قول یہ ہے کہ اللہ رب العزت مسلمانوں کا گزر, تمام انسانوں کا گزر دوزخ کے اوپر سے کریں گے, دوزخ کے اوپر سے وہ جائیں گے, لیکن مسلمانوں کو دوزخ کی آگ سے کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی. گزرنے کے بعد پھر پل صراط پر سے گزر ہوگا, گزرنے کے بعد اہل ایمان وہ جنت میں جائیں گے اور اہل کفر جو ہے وہ دوزخ میں جائیں گے. لیکن اول مرحلے کے اوپر, پہلے مرحلے کے اوپر سب کی یہی کیفیت ہوگی کہ وہ گھٹنوں کے بل اللہ کی بارگاہ میں پڑے ہوئے ہوں گے, کافر بھی اور مسلمان بھی. البتہ کافروں کو جہنم میں رہنے دیا جائے گا, مسلمانوں کو نکال دیا جائے گا, لیکن مسلمانوں کو جہنم کچھ نقصان نہیں پہنچائے گی. تو یہ تین مطلب ہے اس آیت کے, فَوَرَبِّكَ, قسم ہے تمہارے رب کی, لَنَحْشُرَنَّهُمْ, ہم ان کفار کو, اگر ہم ضمیر سے مراد کفار لیں تو کفار مراد ہوگا, تو ترجمہ یوں ہو جائے گا کہ تمام کے ہم ان کفاروں کو اور شیاطین کے ساتھ ضرور جمع کریں گے, پھر ہم ان کو سامنے لے کر آئیں گے جہنم کے ارگرد, جسی یا اس حال میں وہ کفار ہوں گے کہ وہ گھٹنوں کے بل پڑے ہوئے ہوں گے. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ ہم ضمیر سے تمام بنی نوع انسان مراد ہے, سب اللہ کی بارگاہ میں گھٹنوں کے بل جائیں گے.
और दोजख के अंदर जाएंगे, लेकिन मुसलमानों को दोजख की आग ठंडी हो चुकी होगी, उनके लिए ठंडी होगी, अमन की अलामत होगी, वहां से निकलकर उनको दोजख में डाला जाएगा, जन्नत में पहुंचाया जाएगा और काफिरों को दोजख में डाला जाएगा। ثُمَّ لَنَنْزِعَنَّ مِنْ كُلِّ شِيعَةٍ أَيُّهُمْ أَشَدُّ عَلَى الرَّحْمَنِ عِتِيًّا। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब हम इनको दोजख, जब सब के सब वहां पर पड़े हुए होंगे अल्लाह की बारगाह में घुटनों के बल, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर हम अलहदा कर देंगे हर जमात को उनमें से, हर जमात को उनमें से अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अलहदा करेंगे। अशद्दु अलर रहमान इतिया, जो अल्लाह की सरकशी में सबसे आगे आगे होंगे। देखो दुनिया में इंसान को इख्तदार मिलता है, दुनिया में इंसान को ओहदा मिलता है या दौलत मिलती है, एक बड़ा तबका इंसान का वो है जो अल्लाह का शुक्र करने के बजाय सरकशी का शिकार हो जाता है। इस आयत की रूह से बहुत सारे मुफस्सिरीन ने यूं फरमाया कि जहन्नम में जाने वाले जो पहले लोग होंगे वो लोग होंगे जो कुफर के जमाने में सबसे ज्यादा सरकश होंगे, वो पहले जाएंगे, वो पहले दोजख में दाखिल होंगे, और जो उनसे कम दर्जे के सरकश होंगे वो दूसरे नंबर पर दोजख में जाएंगे, जो तीसरे नंबर के सरकश होंगे वो बाद में तो दोजख में जाएंगे। यानी अपने अपने गुनाहों की और अपनी अपनी सरकशी की तरतीब के लिहाज से दोजख के अंदर जा रहे होंगे। तो इसी को फरमाया कि सुम्मा लनज़िअन्ना मिन कुल्ली शियातिन, फिर हम अलहदा करेंगे हर जमात को इंसानों की, अय्युहुम, उन जमातों में जो सबसे ज्यादा सख्त होगा अल्लाह ताला के ऊपर सरकशी के एतबार से, उनको हम वहां लेकर जाएंगे। चुनाचे जो अब फिरका है, बहुत सारे फिरके के वो लोग होते हैं जो बाज लोग इंसान के जालिम होते हैं, जाबिर होते हैं, अल्लाह ताला उनको दोजख के अंदर सबसे पहले भेजेंगे। इसी तरीके से जो तरतीब अल्लाह ताला ने दोजख में जाने की काफिरों के लिए बनाई है कि सरकश पहले जाएंगे दूसरे नंबर के बाद में जाएंगे, यही हाल मुसलमानों के अंदर गुनाहगारों का होगा कि जो मुसलमान होगा लेकिन गुनाहगार होगा बहुत ज्यादा, बड़े बड़े कबीरा गुनाह होंगे, बेहद सरकश होगा लेकिन होगा मुसलमान। तो मुसलमानों के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो दोजख बनाई है, या मुसलमानों के लिए अल्लाह ताला ने दोजख के और अजाब के जो जगह रखी हैं, उनमें दाखिल होने वाले वो गुनाहगार लोग सबसे पहले दाखिल होंगे, फिर बाद में जो गुनाहगार लोग हैं वो दाखिल होंगे, फिर तीसरे नंबर के दाखिल होंगे, फिर चौथे नंबर के दाखिल होंगे, उनके अंदर भी अल्लाह ताला ने यह तरतीब बनाई है। और ये बात भी लिखी है किताबों में, अहदीस की किताबों में, कि जो इंसान के ज्यादा गुनाहगार होता है और गुनाह बहुत ज्यादा करता है, अल्लाह ताला उसकी रूह भी बड़ी तकलीफ के साथ कब्ज फरमाते हैं, जब उसकी जान निकलती है तो निकलती भी बड़ी तकलीफ के साथ। ये कौन लोग होते हैं? ये वो लोग होते हैं, या तो उनका अकीदा खराब हो जाता है, जब इंसान का अकीदा खराब हो जाए तो ईमान के लाले पड़ जाते हैं, बास बद अकीदगी इंसान को कुफर में ले जाती है, बास बद अकीदगी इंसान को फिस्क व फुजूर में दाखिल कर देती है, बहुत बड़े फिस्क व फुजूर में ले जाती है। असल चीज, पहले नंबर पर चीज, दुरुस्त होने की चीज अकीदा, अकीदा ठीक होना चाहिए, अकीदा वो होना चाहिए जो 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 जमीए उलमा इकराम का अकीदा है, वो अकीदा होना चाहिए। इंसान की जिंदगी में, मौत में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और अल्लाह के बारे में, रोज आखिरत के बारे में, हिसाब किताब के बारे में, कब्र के बारे में, अजाब कब्र के बारे में, हदीस के बारे में, अक्सर लोग बड़े अच्छे लोगों के यकीदे की खराबी की बात बता रहा हूं, बड़े अच्छे अच्छे लोग नजर आएंगे लेकिन कहते हदीस को नहीं मानते, हमें हदीस के बारे में शुभात है। बहुत अच्छे लोग नजर आएंगे, अजाब कब्र को नहीं मानते, ये तो एक अकीदा है। अजाब कब्र तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का बयान करता अकीदा है, जन्नत और दोजख कुरान करीम ने जगह जगह उसको बयान फरमाया है। अगर अकीदा इंसान का खराब हो जाए तो फिर इंसान के आमाल भी बाज़ औक़ात, बाज़ बदअकीदगी इंसान को कुफर में ले जाती है। एक आदमी कहता है नऊज़ु बिल्लाह कि मैं हदीस को नहीं मानता, तो इसका मतलब यह हुआ कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को नहीं मानता या उनके अक़वाल और अफ़ाल को नहीं मानता, तो वो मुसलमान कहाँ है, वो तो काफिर। ख़त्म नबूवत को नहीं मानता, जैसा कि कादियानी नहीं मानते, वो मुसलमान कहाँ है, वो तो काफिर है। अज़ाब क़ब्र को नहीं मानता, क़ुरान पाक को नहीं मानता, दोजख जन्नत और दोजख को नहीं मानता, आखिरत में हिसाब किताब को नहीं मानता, ये अकीदा इतनी खतरनाक चीज है कि इसमें जो तब्दीली पैदा होती है, बाज़ औक़ात इंसान बहुत बड़े फिस्क व फुजूर का शिकार हो जाता है। इसलिए सबसे पहले नंबर पर तो इंसान का अकीदा दुरुस्त हो, अकीदे के बाद इंसान के अमाल दुरुस्त हो। अमाल जिनके बारे में फरमाया
कि सबसे पहले वो दोजख में जाएंगे। ये वो आमाल वो गुनाहगार लोग होते हैं जो अपनी गुनाहों की जिंदगी के ऊपर ऐसे मुसिर होते हैं, ऐसे मुसिर होते हैं कि या तो उस गुनाह को गुनाह नहीं मानते या उन गुनाहों के ऊपर वो तौबा इस्तगफार नहीं करते। जैसा मैंने पिछले हफ्ते नहीं हदीस शरीफ पढ़ी थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जो आयत आई थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो जिनाकार लोग होते हैं, जो सूदखोर लोग होते हैं, उनके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक जहन्नम का एक ऐसी किस्म बनाई है कि उस किस्म के अंदर जितनी किस्मों के जहन्नम के अजाब होते हैं वो सारी किस्म एक ही जगह पर जमा होती है, जिससे जहन्नम भी पना मांगती है। अब अंदाजा कर लो जिस किस्म से जहन्नम पना मांगे तो वो क्या जहन्नम होगी। ये उन लोगों के लिए तैयार की गई होती है जो अपने गुनाह कबीरा के ऊपर इसरार करते, अपने गुनाह कबीरा से तौबा नहीं करते, अपने गुनाह कबीरा से इस्तगफार नहीं करते, तौबा की तौफीक नहीं होती, लगे रहते अपने गुनाहों के अंदर, अंधे हो जाते हैं अपने गुनाहों में। सबसे बड़ी गफलत की चीज इंसान की यह है कि इंसान के अंदर मैं पैदा हो जाए, यानी इंसान यह समझने लगे कि मेरी तो हर बात दुरुस्त है, दूसरे की हर बात गलत है। एक बड़ी मुसीबत अल्लाह बचाए ये इंसान के अंदर आ जाती है। बाज लोगों के दिमाग की यह कैफियत हो जाती है कि उनके दिमाग में यह बैठ जाती है कि मैं जो हूं अकल कुल हूं, मेरी बात दुरुस्त होती है, मेरी हर चीज अच्छी होती है, दूसरों की हर बात गलत होती है। अब वो किसी की बात मानने के लिए तैयार नहीं होते। ऐसे लोग बाद औकात इतनी बड़ी गलतियों में पड़ जाते हैं, ऐसी तबाहियों में पड़ जाते हैं कि तौबा से पलटने का कोई रास्ता नहीं होता। इसको कुरान करीम ने फरमाया कि हम फिर हर जमात को अलहदा कर लेंगे, जो वो जमात जो कि दर हकीकत अल्लाह की सरकशी में सबसे ज्यादा शदीद होती है वो जाएगी फिर जहन्नम में सबसे पहले। ये बात मुसलमानों में भी होती है जो कुफर के अंदर, जो गुनाह के अंदर मुब्तला होते हैं, और काफिरों में भी होती है जो अपने कुफर के ऊपर मुसिर होते हैं। सुम्मा लनहनु अअलमु बिल्लज़ीना हुम औला बिहा सिलिया, फरमाया कि फिर हम को अच्छी तरह मालूम है जो जन्नत में दाखिल होने के लायक हैं और जो दोजख में लायक होने के लायक हैं। अल्लाह ताला इनको खूब जानते हैं किसको दोजख में जाना है, किसको जन्नत में जाना है। लेकिन यह भी एक मुतय्यन बात है कि काफिर अगर कुफर की हालत में मरता है तो फिर तो उसका जहन्नम से कोई छुटकारा नहीं है, जहन्नम तो फिर उसका मुकद्दर बन चुकी। और जो आदमी ईमान की हालत में मरता है, अगर जो गुनाहगार होकर मरे, उसके ऊपर जो अल्लाह ताला अजाब नाजिल फरमाते हैं वो अजाब काफिर के अजाब से फिर भी कम दर्जे का होता है। दूसरी बात यह है कि वो अहले ईमान, अगरचे ईमान वाला है, वो एक वक्त आता है जहन्नम से बाहर आ जाता है, अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल कर देते हैं। एक वक्त आता है जन्नत में अल्लाह ताला उसको दाखिल कर देते हैं। बाज़ हज़रात ने फरमाया कि नहीं, अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए जो दोजख का अजाब मुकर्रर किया है वो अलग दोजख है, और काफिरों के लिए जो दोजख है वो बिल्कुल अलग है, उसकी लपट उसकी शिद्दत अलग है, मुसलमानों की शिद्दत उससे कुछ कम है, मुख्तलिफ है, वो कितनी कम है ये अल्लाह ही को खबर है, लेकिन बहरहाल फर्क है। इसीलिए मैंने ये मल्फूज आपको मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह का सुनाया था, जो हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के जलील क़दर खुलफा में से थे। फरमाया करते थे कि देखो, अपने ईमान को बचा बचा कर कब्र तक ले जाओ, आगे कब्र तक तुम ईमान की हालत में पहुंच गए तो आगे तुम्हारी जीत ही जीत है। मतलब यह है कि अहले ईमान की अल्लाह ताला मगफरत फरमाते जरूर है, ईमान की मगफरत, लेकिन यह है कि इंसान को अपने आमाल को बहरहाल भुगतना तो पड़ता है। अब वो अल्लाह ताला किसी को माफ फरमा दे, किसी को सजा दे दे, अब यह कादिर मुतलक का मामला है, वो किसके साथ क्या मामला फरमाते हैं। अल्लाह ताला से दुआ भी मांगनी चाहिए, अल्लाह ताला हमेशा ईमान काबिल पर खात्मा नसीब फरमाए। यह दुआ अपनी हर नमाज में बहुत कसरत के साथ मांगनी चाहिए, वरना ऐसे ऐसे लोगों को देखा, सारी जिंदगी अच्छी गुजारी, आखिरी वक्त के अंदर अल्लाह ताला बचाए, किसी मुसीबत का शिकार हो गए कि ईमान से हाथ धो बैठे। वइन मिनकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमन मक्ज़िया, हर इंसान पहुंचेगा इस दोजख की आग तक, कान अला रब्बी का हतम मकजिया, जैसा मैं अर्ज कर रहा हूं, फरमाया कि कान अला रब्बी का हतम मकजिया, ये वादा तुम्हारे रब के ऊपर लाजिम और मुकर्रर हो चुका। बस ऐसा ये वादा अल्लाह ताला के ऊपर लाजिम हो गया। लाजिम होने का मतलब यह है कि अल्लाह ताला इस जहन्नम से हर इंसान को अबूर करवाएंगे,
कोई इंसान ऐसा नहीं होगा जो दोजख के ऊपर से अबूर को अबूर करके ना जाए। चुनाचे बहुत सारे हजरात ने फरमाया कि जो पुल सरात पर से गुजरना होगा, ये पुल सरात दर हकीकत होगी जहन्नम के ऊपर, लेकिन अहले ईमान तो इस तरह गुजर जाएंगे जैसे कि दौड़ते हुए गुजर गए। जिसकी ईमान की जैसी कैफियत होगी वैसा उस पुल सरात पर से गुजरना होगा। सुम्मा नुनज्जिल लजीन तक़ौ व नज़रु ज़ालिमीन फीहा जिसिया, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि गुजरेंगे सब उस जहन्नम की वादी को, सब अबूर करेंगे, लेकिन अल्लाह ताला फरमाते कि फिर हम उन लोगों को नजात अता फरमाएंगे, अल्लज़ीन तक़ौ, जिन लोगों ने के तक़वा इख्तियार किया, व नज़रु ज़ालिमीन, और हम छोड़ देंगे गुनाहगारों को, फीहा, इस दोज़ख में, जिसिया, कि वो उसके अंदर औंधे मुंह गिर पड़ेंगे। चुनाचे जो अहले कुफर होंगे वो जहन्नम की वादी में गिरेंगे, जो गुनाहगार होंगे जिनको अल्लाह ताला उनके गुनाहों की सजा देना चाहेंगे उनको अल्लाह ताला उस दोज़ख के अंदर डालेंगे, जब तक वो अपने गुनाहों की सजा पूरी तरीके से नहीं पूरी कर लेंगे वो बाहर नहीं आएंगे। देखो इन आयात का मतलब क्या है, इन आयात का मतलब यह है कि हर में से हर इंसान को अपनी मौत की तैयारी करनी चाहिए। मौत की तैयारी का मतलब क्या है, मौत की तैयारी का मतलब यह है कि अपने जिम्मे के हुकूक व फराइज जितने भी हैं उससे इंसान मौत से पहले पहले फारिग होने की फिक्र में लग जाए, यह है जन्म, यह है मौत की तैयारी। मिसाल के तौर पे एक इंसान यह सोचे कि मेरे जिम्मे में कितनी नमाज कजा बाकी रह गई है उनकी फिक्र में लग जाए, कितने रोजे बाकी हैं उनकी फिक्र में लग जाए, हज अगर फर्ज है और नहीं किया उसकी फिक्र में लगे, किसी का कोई कर्जा है वो कर्जा अदा करने की फिक्र में करे। कर्जा एक वबाल है, हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत शहीद के सारे गुनाहों को माफ फरमा देते हैं लेकिन शहीद के अल्लाह ताला कर्जे को माफ नहीं फरमाते। युग़फ़रु लिश्शहीद कुल्ल ज़म्बिन इल्ला दैन, दैन उसका माफ, कर्जा माफ नहीं होता, तो उसका माफ नहीं होता। हम इंसानों का कहा एक रुपया भी होगा तो एक रुपया दूसरा इंसान वसूल करेगा, किसी तरह का भी कर्जा हो, किसी का कोई हक मारा हुआ हो, वो मौत से पहले किसी तरीके से अदा होना चाहिए। अपने जिम्मे के तमाम हकूक, अपने जिम्मे के तमाम फराइज, किसी का दिल दुखाया, किसी का हक मारा, किसी से कोई पैसा लिया था वो वापस नहीं किया, इसकी फिक्र में इंसान लगे कि अपनी जिंदगी में इससे निमट जाए। वरना याद रखो अगर ये काम ना हुआ और कोई हकदार अल्लाह की बारगाह में आ गया, हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मालूम है तुमको कि मिस्कीन किसको कहते हैं, सहाबा इकराम ने कहा कि या रसूलल्लाह जिसके पास रुपए पैसे ना हो, फरमाया कि नहीं, फरमाया कि मिस्कीन उसको कहते हैं जो अल्लाह की बारगाह में नेकियों के अंबार लेकर आएगा और गुनाहों के अंबार लेकर जाएगा। फरमाया कि वो इस तरीके से होगा कि नेकियों के अंबार लाएगा, एक हकदार आ जाएगा कि या अल्लाह इसने मेरा इतना पैसा लिया था वापस नहीं किया, इसने मेरा इतना हक मारा था, इसने मेरी गीबत की थी, अल्लाह ताला फरमाएंगे कि इसका, इसकी नेकियां इसको दो। जब वो उसकी नेकियां उसको मिलेंगी, एक नेकी मिली दूसरा आ गया, दूसरे को दूसरी मिली, तीसरे को तीसरी मिली, यहां तक के सारी नेकियां खत्म हो गई लेकिन हकदार फिर भी खड़े हुए, हकदार फिर भी खड़े हुए। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे कि अब ऐसा करो, हकदार मौजूद हैं तो इनको नेकियां देने के लिए तो कुछ नहीं है इनके पास, लेकिन ऐसा करो कि उसके गुनाह जो है अब इसके खाते में डालो ताकि हकदारों के गुनाह कम हो। अब इसके खाते में गुनाह पड़ने शुरू हो गए, आया था नेकियों के अंबार लेकर, जा रहा है गुनाहों के अंबार लेकर। फरमाया कि ये मिस्कीन है, जो रोज आखिरत में मिस्कीन रह जाए वो मिस्कीन है। तो इसलिए अल्लाह ताला हम लोगों को अपनी तैयारी की तौफीक अता फरमाए और इसकी तरफ फिक्र की तौफीक अता फरमाए कि किसकी, किसी का कोई हक हमारे जिम्मे में बाकी है, किसी का हक हमने नाजायज कब्जा कर लिया, किसी का हमने हक नाजायज मार लिया, जिंदगी में इंसान अदा कर ले ये बहुत आसान सौदा है, खुदा ना खासा मरने के बाद इंसान किस तरह अदा करेगा, इंसान के पास इसका कोई जरिया नहीं। दुआ फरमा लीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا ظلمنا انفسنا فان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اللهم انا نسالك تمام العافيه ونسالك دوام العافيه ونسالك الشكر على العافيه ونسالك الغنى عن الناس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم